हेलो गाइस, मैं आपका योगेश कुमार और आ गया हूँ एक और नई वीडियो के साथ। गाइस, बार की वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो वीडियो को एंड तक देखना। और हाँ गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बोलना चाहता हूँ। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के बिना हम कुछ भी नहीं है, तो प्लीज़ आप लोगों का प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। थैंक यू सो मच। और हाँ, आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहेंगे। चलो चल के वीडियो स्टार्ट करते हैं। वॉशरूम ही है ना? हाँ। ठीक है, थैंक यू। ये क्या हुआ? चलो, ये पोए कितने की दिए? लो अंकल, पोए कितने के पोए? गजब बेइज्जती है। हेलो भैया, पोए कैसे दिए? 30-40। 20 की प्लेट खत्म हो गई। खत्म हो गई? 30 वाली है। चलो 1 मिनट रुको।